कैसे हो आप लोग फ्रेंड, मेरे चैनल में आप लोग का स्वागत है। और आज का वीडियो जो लेकर आया हूँ वो है एक लैपटॉप है जिसमें स्पीकर का प्रॉब्लम था। स्पीकर का प्रॉब्लम मतलब वो आपका ऐसा हो रहा था। देखिए आप स्पीकर देख सकते हैं, यहाँ पे एक खुला हुआ है, उसका आवाज़ तो आ रहा था लेकिन वो आपका एक स्पीकर क्या था, वो फटा फटा आवाज़ आ रहा था, मतलब आवाज़ क्लियर नहीं आ रहा था। तो स्पीकर तो चेंज करना पड़ता है अगर ऐसा प्रॉब्लम होता है तो हमने यहाँ पे क्या किया कि स्पीकर को, मतलब आप देख सकते हैं लैपटॉप यहाँ पे है हमारा। तो लैपटॉप में हम क्या किए, दो स्पीकर लगा हुआ रहता है, दोनों साइड दो स्पीकर लगा हुआ रहता है। तो दो स्पीकर को हम चेक किए कि मेरा कौन सा स्पीकर जो है वो आपका मतलब ख़राब है। तो हमें क्या होगा, चेंज नहीं करना होगा। तो ख़राब वाला स्पीकर को हम क्या किए, वो आपका निकाल दिए। देख सकते हैं यहाँ पे ख़राब वाला स्पीकर हमारा ये है। और एक और स्पीकर जो था इसका देखिए पॉइंट भी अलग है, इसका पॉइंट भी देखिए अलग है। तो हम पॉइंट और स्पीकर दोनों खोल दिए और जो मतलब हम चेक कर रहे थे कौन सा स्पीकर सही है, तो एक ख़राब निकला और अच्छा वाला जो है वो हमारा लैपटॉप में लगा हुआ है। तो फ़ायदा क्या हुआ कि स्पीकर हमें ख़रीदना नहीं पड़ा, दो स्पीकर था। तो मेरे लिए एडवांटेज ये हुआ कि एक स्पीकर से मेरा लैपटॉप अभी चल रहा है। मैं आपको अभी लैपटॉप दिखाऊंगा, गाना चला के भी दिखाऊंगा और उसका आवाज़ भी आपको पता चलेगा कैसा है। तो इसमें क्या मुझे मतलब क्या समझ में आया इस वीडियो से कि आपके लैपटॉप में अगर स्पीकर फटा हुआ है तो उसे चेक करना होगा कि स्पीकर में मतलब दो स्पीकर होता है, अगर दोनों ख़राब है तो चेंज करना होगा या फिर रिपेयर करने से होगा। अगर एक ख़राब है तो एक चेंज करने से एक से आपका काम। स्पीकर जो है चेंज कर दिए, आपको आवाज़ भी सुना दी है लैपटॉप का। हमारा लैपटॉप मतलब स्पीकर में जो कॉस्टिंग पड़ेगा उससे मेरा कॉस्टिंग बच गया। तो आपको वीडियो कैसा लगा? वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे कमेंट कीजिए आगे, उसके बाद शेयर कीजिए अपने फ्रेंड को। अगर ऐसा कुछ मतलब प्रॉब्लम आती है तो बिना कॉस्टिंग का आपका क्या होगा, स्पीकर आप मतलब आपका बच जाएगा। तो वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू।